अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। आज हम चिकन बर्गर बनाएंगे। चिकन बर्गर के लिए 3 स्पून नींबू पानी चाहिए, नमक हस्बे जायका, 1 पाव गोश्त सीने वाला। बीच के दौरान गोश्त को हम काटेंगे, दूसरे पीस को भी ऐसे ही बीच के दौरान काटेंगे। और गोश्त बगैर हड्डी वाला हो तो अच्छा है। अब हम नींबू पानी डालेंगे। अब हम नमक हस्बे जायका डालेंगे। अब हम अच्छी तरह से नींबू और पानी और नमक को अच्छी तरह से गोश्त में शामिल मिक्स करेंगे। मिक्स कर हम 20 मिनट 30 मिनट तक इसको ढक के रख देंगे। 30 मिनट के बाद ब्रोस मसाला हमने लिया है और इसमें हम कांच वाले बर्तन में डालेंगे। आधा डालेंगे, आधा रख देंगे। अब हम इसमें दूध डालेंगे, 3 से 4 स्पून दूध। 2 अंडे इसमें डालेंगे, 1 अंडा अभी डाला है, 1 और अंडा डालेंगे। अंडे को अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे। हम ब्रोस्ट को हम ब्रोस्ट मसाले में मिलाकर मसाला, फिर हम जो अंडे वाला दूध वाला बनाया था उसमें हम डुबाएंगे। अच्छी तरह से इसको डुबाएं और दोबारा हम मसाले में डालेंगे। अच्छी तरह से इसको मसाले में मिक्स करना है। मसाला अच्छी तरह से लग जाए चारों ओर। अब हम इसको प्लेट में रखेंगे। इसी तरह हम दूसरा पीस भी हम ऐसे ही बनाएंगे। पहले मसाला लगाएंगे, उसके बाद अंडे में डुबाएंगे। अच्छी तरह से इनको पानी को लगाना, अंडा लगाना है और दोबारा हम मसाले में इसको लगाएंगे। चारों ओर मसाला लगाना है। ये मसाला लगाकर अब हम इसको 2 से 1.5 घंटा फ्रिज में रखेंगे। 2 से 1.5 घंटा। अब हम पैन में डालेंगे पकाने के लिए ब्रोस्ट को। मेन चीज़ ये है जो पकाएंगे, बर्गर तो बनाया बनाया मिल जाता है, जो मेन चीज़ ये है जो पकानी है। अच्छी तरह से दूसरी साइड, एक साइड पका के दूसरी साइड पलटें और हल्की आंच पर पकाएं। हमारे ब्रोस्ट तैयार हैं। अब हम डिश आउट करेंगे। अब हम आलू वाली जो चिप्स है वो काट के हमने रखी थी, अब हम उनको तलेंगे। इनको भी गोल्डन ब्राउन हो जाए तो फिर डिश आउट कर देंगे। अच्छी तरह से इसको चारों ओर पकाना है और हल्की आंच पर पकाना है। गोल्डन हो गए हैं, अभी हम इसको डिश आउट करेंगे। हमारी बर्गर रेसिपी अभी तैयार है। अब हम बन को काटेंगे, बीच के दौरान काटना है। अब हम तवे पे 1 स्पून घी डालेंगे
घी को चारों ओर फैला देंगे और हल्की आंच पर इसको गरम करेंगे, दोनों ही साइड गरम करेंगे। अब हम पहले लाल चटनी लगाएंगे, उसके ऊपर बरोस्ट डालेंगे, गोभी के पत्ते, खीरे के पत्ते। अब हम चटनी लगाएंगे, लाल सफ़ेद वाइट चटनी। दोबारा गोभी के पत्ते डाले हमने और उसके ऊपर लाल चटनी लगाएंगे, केचप। हमारा बर्गर तैयार है। अगर मेरी आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें मेरे चैनल को और फेसबुक पर शेयर करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी में मुलाकात होगी। अपने बच्चों का, अपने बड़ों का अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़ और दुआ में याद रखना।